गाइस, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी रिव्यू ऑफ अ न्यूली लॉन्च्ड कैंडी फ्रॉम पतंजलि। ये है जिंजर कैंडी। ऑलरेडी पतंजलि की आंवला कैंडीज हैं दो वेरिएंट्स में, मसाला फ्लेवर एंड स्वीट फ्लेवर, बट वेरी रिसेंटली इट हैज़ लॉन्च्ड इट्स जिंजर कैंडी। बेसिकली ये कैंडी है इंडाइजेशन में यूज़ होती है, कफ, कोल्ड, एनी थ्रोट इन्फेक्शन उसमें ये यूज़ की जा सकती है। इसकी ये जार कुछ ऐसा दिखता है। इसकी क्वांटिटी है 100 ग्राम्स। उसका प्राइस है 55 रुपीज़। आई फील प्राइस वाइज इज काइंड ऑफ ओके, ना ज़्यादा महंगा है ना ज़्यादा सस्ता है। शेल्फ लाइफ है इसकी सिर्फ 1 साल। वंस ओपन आप इसे सिर्फ 1 साल के लिए यूज़ कर सकते हैं। अब मैं आपके साथ शेयर करूँगी मुझे क्या अच्छा लगा एंड देन मैं आपको बताऊँगी क्या अच्छा नहीं लगा। क्या अच्छा लगा मुझे इस कैंडी में, ये कैंडी बहुत इफेक्टिव है जब आपको बहुत ज़ोर से खांसी आ रही है, किसी चीज़ से कंट्रोल नहीं हो रही है, चाहे आप शहद लें, मेडिसिन लें, विक्स लें, कुछ भी लें, कहीं से भी कंट्रोल नहीं होती है, तो इस कैंडी से डेफिनेटली कंट्रोल होती है खांसी। आधे घंटे तक आपको कुछ भी इरिटेशन गले में, किसी भी तरह की ब्रेथलेसनेस या कुछ फील नहीं होता है। वंस यू टेक इट आपको बहुत ही सूदिंग इफेक्ट देता है गले को। इंडाइजेशन में अगेन, अगर आपको इंडाइजेशन की प्रॉब्लम हो रही है, अगेन यू कैन टेक दिस कैंडी, इट सूद्स द स्टमक एज वेल। क्या अच्छा नहीं लगा, वेरी इंटरेस्टिंग पार्ट, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा इसका फ्लेवर। इतना स्ट्रॉन्ग फ्लेवर, आई मीन ऐसा लगता है जैसे आपने एक अदरक का टुकड़ा लिया और आपने मुंह में डाल लिया और उसे आप च्यू कर रहे हैं। अब आप इमेजिन करिए कच्चा अदरक जब आप च्यू करते हैं तो कैसा फील होता है। एग्जैक्टली वैसा ही फील होता है ये कैंडी लेके। सो मैं रिकमेंड करूंगी कि आप जब भी कैंडी खाएं इसे हमेशा सक करते रहें, कभी चबा के जल्दी जल्दी जैसे हम खाते हैं वैसे ना खाएं, क्योंकि आपको बहुत ही ज़्यादा इरिटेशन होने वाली है अपने मुंह में। बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फ्लेवर है। इंग्रेडिएंट्स हैं इसमें 3 चीज़ें हैं। अदरक है ऑफ कोर्स, ग्लूकोज एंड शुगर। अदरक की क्वांटिटी है इन 10 ग्राम्स ऑफ कैंडी इट हैज़ 5.5 ग्राम्स ऑफ जिंजर, 2.5 ग्राम्स ऑफ ग्लूकोज एंड 2 ग्राम्स ऑफ शुगर। सो शुगर रेट काफ़ी हाई है। इस पे लिखा है पेशेंट्स विद डायबिटिक प्रॉब्लम और हाई बीपी प्रॉब्लम शुड नॉट कंज्यूम दिस कैंडी, क्योंकि अदरक से बीपी भी रेज हो जाता है, हाई हो जाता है, एंड डायबिटिक लेवल ऑब्वियसली इट्स गोना हैम्पर द ग्लूकोज शुगर लेवल इन योर बॉडी। सो आज के लिए इतना ही। देखते रहिए मेरा चैनल बोनाफाइड रिव्यूज फॉर मोर सच यूजफुल एंड हेल्पफुल वीडियोज। डू सब्सक्राइब टू माई चैनल, इट्स फ्री फॉर यू, प्राइसलेस फॉर मी।